तो पटना से लखनऊ जाने वाली वंदे भारत सक्सेसफुली ट्रायल रन हो चुका है और 12 तारीख का इंतजार है, बस उसके बाद इसका उद्घाटन हो जाए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 12 मार्च को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से लखनऊ पटना वंदे भारत एक्सप्रेस को हरी झंडी दिखाएंगे। इस वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन को पटना, आरा, बक्सर, डीडीयू, अयोध्या के रास्ते लखनऊ तक चलाया जाएगा। इनॉग्रल रन के बाद सुबह 6 बजे के आसपास यह ट्रेन रवाना होगी और रात के 10:30 बजे तक अयोध्या होते हुए लखनऊ पहुंचेगी। इस ट्रेन की टिकट के प्राइस की बात करें तो इसकी जानकारी अभी नहीं दी गई है। बाकी आपको क्या लगता है कमेंट में ज़रूर बताइएगा और वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करें।